everyone, myself Jasleen Kaur from DNA Education, and today we are going to start the 10th chapter of Beehive book Kathmandu, which is written by Vikram Seth. So चैप्टर स्टार्ट करने से पहले हम थोड़ा सा ऑथर के बारे में पढ़ते हैं. विक्रम सेठ जो हैं ये बेसिकली एक इंडियन नॉवेलिस्ट हैं और एक बहुत अच्छे पोएट हैं. विक्रम सेठ वॉज बोर्न ऑन 28 जून 1952 इन कोलकाता, इंडिया. और इसके अलावा जो विक्रम सेठ है ही हैज़ रिसीव्ड मेनी अवार्ड्स इन विच पद्मश्री एंड साहित्य अकेडमी अवार्ड्स आर वन ऑफ देम. सो इनको बहुत सारे अवार्ड्स मिले हैं. और इसके अलावा अब हम चैप्टर पे चलते हैं. जो काठमांडू चैप्टर है इसमें जो ऑथर है वो बताते हैं अपनी ट्रिप के बारे में. जब वो काठमांडू गए थे तो उन्होंने अपनी ट्रिप में कहाँ कहाँ पे वो गए थे और किस तरह का उनका एक्सपीरियंस था, वो इस चीज़ के बारे में पूरा आपको बताते हैं. उसके अलावा जो ये चैप्टर है बेसिकली ये एक्सट्रैक्ट है हेवन लेक का. और इसके अलावा हम बात करेंगे अगर पूरे चैप्टर की, सो ये जो ऑथर हैं, जो राइटर है विक्रम सेठ, ये बताते हैं किसी मिस्टर शाह जो हैं, ये मिस्टर शाह के साथ में जाते हैं वहाँ पे और बताते हैं कि मैं मिस्टर शाह के साथ में काठमांडू जाता हूँ. काठमांडू इज़ द कैपिटल ऑफ नेपाल. तो बताते हैं कि जब मैं जाता हूँ काठमांडू मिस्टर शाह के सन के साथ में, मिस्टर शाह होते हैं मेरे साथ, उनके सन होते हैं और उनके नेफ्यू होते हैं, तो मैं उन लोग के साथ में वहाँ पे जाता हूँ. तो बताते हैं कि मुझे वहाँ पे बहुत चीप सा रूम मिल जाता है, मुझे रूम ढूंढने में भी प्रॉब्लम नहीं होती है, बहुत चीप सा मुझे एक रूम मिल जाता है वहाँ पे. और बताते हैं कि उसके बाद जब हम ट्रैवलिंग स्टार्ट करते हैं तो मैं बताते हैं कि हमने 2 टेम्पल्स वहाँ पे मेनली हम लोग जाते हैं. एक होते हैं पशुपतिनाथ टेम्पल जो हिंदू टेम्पल है. इसके अलावा दूसरा टेम्पल होता है बौद्धनाथ स्तूपा टेम्पल जो कि जो है बुद्धिस्ट का टेम्पल है. सो वो दोनों टेम्पल के बारे में बताते हैं, उन्होंने वहाँ पे क्या क्या चीज़ें ऑब्जर्व की, वो वहाँ कहाँ कहाँ गए थे, तो पूरा जो है अपना ट्रिप के बारे में वो इसमें बताते हैं. सो स्टार्ट करते हैं. वो बताते हैं कि जब हम वहाँ पे एंट्री करते हैं तो सबसे पहली चीज़ तो है कि वो जो टेम्पल है पशुपतिनाथ टेम्पल, उसमें जो एंट्री सिर्फ हिंदूज ही कर सकते हैं, वहाँ पे और कोई हिंदूज के अलावा एंट्री नहीं कर सकता है. तो पहली चीज़ तो उन्होंने ये नोटिस की वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ हिंदूज़ को ही एंट्री अलाउड है. इसके अलावा बताते हैं कि वहाँ पे जो एटमॉस्फेयर था वो बहुत ही फेब्राइल कन्फ्यूजन का एटमॉस्फेयर था, मतलब कि बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन, चाओस, वहाँ पे कुछ ना कुछ चल रहा था. बहुत ही कन्फ्यूजिंग माहौल था वहाँ का. तो बताते हैं कि वहाँ पे जो प्रीस्ट थे, हॉकर्स हैं, डिवोटीज, टूरिस्ट, काउ, मंकीज, पिजन्स और डॉग्स के बारे में बताते हैं. वहाँ पर ऐसे ही घूम रहे होते हैं, वहाँ पे प्रीस्ट भी होते हैं, वहाँ पे डॉग्स और मंकीज भी वहीं पे घूम रहे होते हैं. इसके अलावा जो डिवोटीज हैं वो भी वहाँ पर होते हैं. तो मतलब बताते हैं कि वहाँ पे इतने सारे लोग होते हैं कि बहुत ज़्यादा जिसके कारण रश हो जाता है, बहुत ज़्यादा नॉइस होती है. तो वो इस चीज़ के बारे में बताते हैं. इसके अलावा बताते हैं कि वहाँ पे बहुत सारे जो ये वर्शिपर्स होते हैं वो आए होते हैं और क्या होता है वो प्रीस्ट की अटेंशन पाने के लिए, जैसे हम किसी भी टेम्पल जाते हैं तो हम मत्था टेकने के लिए या फिर वहाँ पे भगवान के दर्शन करने के लिए जो है वहाँ पे बहुत ज़्यादा भीड़ होती है, बहुत ज़्यादा क्राउड होता है. तो बताते हैं कि हर कोई जो है एक दूसरे को अपनी एल्बो मार रहा होता है आगे जाने के लिए. इतने में वो बताते हैं कि वहाँ पर जो है प्रिंसेस ऑफ नेपलीज रॉयल हाउस, वहाँ पे प्रिंसेस आती है नेपलीज जो उनका वहाँ का रॉयल हाउस होता है वहाँ की. लेकिन जैसे ही वो प्रिंसेस आती हैं तो जो लोग भी एक दूसरे को धक्का मुक्की कर रहे होते हैं, वहाँ से हट नहीं रहे होते हैं, जैसे ही वो प्रिंसेस को आते हुए देखते हैं तो सब लोग उनके लिए रास्ता छोड़ देते हैं और वो बहुत ही कामली जाके, बहुत ही आसानी से जाके वो दर्शन करती हैं और उसके बाद वो वहाँ से चली जाती हैं. इसके बाद जो बताते हैं वहाँ पे जो है सैफ्रॉन क्लैड वेस्टर्न स्ट्रगल वो देखते हैं वहाँ पे. इसके बाद जो बताते हैं कि यहाँ पे बहुत सारे वेस्टर्न्स जो मतलब वेस्टर्न टूरिस्ट आए हुए होते हैं. इसके अलावा वो बताते हैं वहाँ पे जैसे वेस्टर्न बहुत सारे टूरिस्ट आए होते हैं तो वो जो हैं फिर वहाँ पे पुलिसमैन से उनकी एक तरह से फाइट चल रही होती है, एक कॉन्फ्लिक्ट चल रहा होता है उनका. उसका रीज़न ये होता है कि वो अंदर जाके वो मंदिर जाना चाहते हैं, लेकिन जो पुलिस है, जो कॉब है, वो उन्हें जाने नहीं देते हैं अंदर. उसका रीज़न ये है जो हमने पहले बात की थी कि एंट्रीज जो है वो सिर्फ हिंदूज़ के लिए अलाउड है. तो हो सकता है कि शायद वो जो वेस्टर्न्स हैं वो उनको कन्विंस नहीं कर पा रहे होते हैं कि हम हिंदूज़ हैं, इसके कारण उनको जो है एंट्री भी नहीं मिल रही होती है, जिसके कारण वो बताते हैं कि और भी ज़्यादा वहाँ पे नॉइस है और बहुत ज़्यादा शोर मच रहा होता है क्योंकि फाइट भी है वहाँ पे
वहाँ पे बहुत सारे मंकीज और डॉग्स भी हैं, वहाँ पे काउज भी हैं, वहाँ पे पिजन्स भी हैं, वहाँ पे डिवोटीज भी हैं। वो बताते हैं बहुत ज़्यादा जो है बहुत ही मेसी और बहुत ही नॉइसी सा वहाँ का एनवायरनमेंट होता है। फिर उसके बाद जो बताते हैं कि वहाँ पे उसके बाद 2 मंकीज़ के बीच में जो है वो फाइट जो है वो शुरू हो जाती है। तो बताते हैं वो फाइट भी, उसके बारे में बहुत फनी सा इंसिडेंट्स बताते हैं उस फाइट का भी। वो कहते हैं कि जो वहाँ पे 2 मंकीज़ होते हैं उनमें फाइट हो जाती है। वो बार बार वो कभी स्टेयर्स पे जाते हैं, फिर उसके बाद वो स्टेयर्स से शिवलिंगा के ऊपर चढ़ जाते हैं, फिर वहाँ से वो घूमते पास में जो रिवर होती है वो उसके किनारे पे जाके बैठ जाते हैं। तो बताते हैं उसके बाद वहाँ पे मतलब जो बैंक है वहाँ पे रिवर का, उसके बारे में भी बताते हैं कि वहाँ पर जो है वो बताते हैं कि वहाँ पर जो डेड बॉडीज़ होती हैं, जो कॉर्प्स होती हैं, उनका अंतिम संस्कार किया जा रहा होता है। और वो बताते हैं इसके बाद में कि वहाँ पर पास में ही जो वॉशरमैन होते हैं वो अपना काम कर रही है, वॉशरमैन वॉशर वुमेन अपना काम कर रहे होते हैं, और वहाँ पे पास में जो है उसी रिवर पे बच्चे नहा रहे होते हैं। सो इस तरह का जो है वो पूरा इंसिडेंट्स बताते हैं रिवर का और पूरे जो है टेम्पल का, पशुपतिनाथ के टेम्पल का वो पूरा एनवायरनमेंट डिस्क्राइब करते हैं कि किस तरह का वहाँ पे एनवायरनमेंट होता है। तो उसके बाद में जब वो ये मंदिर के दर्शन कर लेते हैं पशुपतिनाथ के, उसके बाद वो जाते हैं बौद्धनाथ स्तूपा टेम्पल, वो यहाँ जाते हैं। उसके बाद वो यहाँ का डिस्क्रिप्शन बताते हैं कि यहाँ पर जो एनवायरनमेंट था वो कैसा था, उनको कितना वो वहाँ पर उन्होंने किन किन चीज़ों को ऑब्जर्व किया, क्या क्या चीज़ें उन्होंने नोटिस की, अब वो इसके बारे में बताते हैं। अब यहाँ पर क्या होता है वो बताते हैं कि जब मैं बौद्धनाथ स्तूपा टेम्पल पहुँचता हूँ तो वहाँ पे वो बताते हैं वहाँ पे अ सेंस ऑफ स्टिलनेस, वहाँ पे बहुत ही काम टाइप का एनवायरनमेंट होता है, बहुत ही शांति होती है, बहुत ही पीसनेस होती है वहाँ पर। वो बताते हैं कि वहाँ पर इवन आउटर एज जो होता है वहाँ पे टेम्पल का, वहाँ पर बहुत सारी स्मॉल शॉप्स भी होती हैं जो कि वहाँ पे जो तिब्बतन इमिग्रेंट्स होते हैं उन्होंने उनकी होती हैं। वो ज़्यादातर शॉप्स जो है वहाँ पे जो तिब्बतन इमिग्रेंट्स होते हैं वो उन्हीं की होती है, लेकिन फिर भी बहुत ज़्यादा शोर नहीं होता है वहाँ पे। बिल्कुल जैसे हमने पहले बात की थी कि एनवायरनमेंट बहुत ही काम होता है, बहुत ही स्टिलनेस होती है वहाँ के एनवायरनमेंट में। इसके बाद वो बताते हैं कि वहाँ पे जो तिब्बतन प्रिंट्स के शॉप होती है, इसके अलावा सिल्वर ज्वेलरी वहाँ पे उसकी शॉप्स होती हैं, बैग्स के बहुत सारे सेलर्स होते हैं, शॉप्स होती हैं वहाँ पे। और बताते हैं कि वहाँ पे इतना सब कुछ होने के बावजूद भी, अभी हम आगे भी पढ़ेंगे अभी हम कि वहाँ पर क्या क्या चीज़ें होती हैं, लेकिन वो बताते हैं कि यहाँ पे क्राउड नहीं होता। जैसे यहाँ पर हमने पशुपतिनाथ टेम्पल में देखा था कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा क्राउड था। वो कहते हैं कि यहाँ पर भी बहुत सारी चीज़ें हैं, शॉप्स हैं, सेलर्स हैं, यहाँ पे भी डिवोटीज़ हैं, यहाँ पर भी जैसे टेम्पल में बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन क्राउड नहीं होता है और बहुत ज़्यादा नॉइस नहीं होती है। जो एनवायरनमेंट होता है वो बहुत ही पीस होता है, बहुत ही पीसफुल एनवायरनमेंट होता है। सो इसके बाद वो बताते हैं कि हेवन ऑफ क्वाइटनेस इन द बिजी स्ट्रीट्स अराउंड। वो बताते हैं कि एक बहुत ही सेफ टाइप का वहाँ पे माहौल होता है, एक बहुत ही काम और बहुत ही शांत टाइप का वहाँ पर जो है माहौल होता है, जबकि वहाँ पे जो स्ट्रीट्स हैं वो बहुत ही बिजी स्ट्रीट्स होती हैं। बिजी स्ट्रीट्स इन द सेंस कि ऐसा नहीं है कि उन स्ट्रीट्स पे कोई आ जा नहीं रहा है, वहाँ पर कोई ना कोई आ रहा होता है। इवन जैसे हमने बात की थी अभी हॉकर्स की या सेलर्स की, वहाँ पे सेलर्स भी जा रहे होते हैं और बहुत सारे हॉकर्स भी होते हैं, डिवोटीज़ भी होते हैं, वहाँ पे बहुत सारे लोग होते हैं, लेकिन फिर भी वहाँ पर उनको अगेन वही चीज़ आती है कि उनको वापस से फिर भी वहाँ पर उनको नॉइस का मतलब बिल्कुल भी उनको फील नहीं होता कि जो एनवायरनमेंट है ये बहुत ही नॉइसी एनवायरनमेंट है या बहुत ही मेसी एनवायरनमेंट है, ऐसा उनको फील यहाँ पर नहीं होता है। इसके बाद वो बताते हैं कि मंदिर में जो है स्मॉल श्रिन्स होते हैं और वहाँ पे जो डाइटीज़ होती हैं वो भी फ्लावर से उनको जो है सजाया जाता है, फ्लावर से वहाँ के जो जितने वहाँ पे जो डाइटीज़ होती हैं उनको भी। इसके बाद वो बताते हैं कि वहाँ पर बहुत सारे फ्रूट सेलर्स भी होते हैं, बहुत सारे फ्लूट सेलर्स भी होते हैं, वहाँ पे हर तरह के लोग होते हैं। फिर अगेन वो यही चीज़ बोलते हैं कि लेकिन फिर भी वहाँ पे जो माहौल है वो इतना शांत होता है, इतना शांत होता है कि वहाँ जाके हमें एक अलग तरह का मतलब हमें एक अलग तरह की शांति मिलती है, बहुत ज़्यादा स्टिलनेस होती है वहाँ के एनवायरनमेंट में। तो वो ये दो टेम्पल्स हैं उसके बाद में वो इनका पूरा उन्होंने एक तरह से हम कह सकते हैं कि डिस्क्राइब किया है दोनों के जो मतलब जो टेम्पल्स हैं उनके एनवायरनमेंट को उन्होंने डिफ्रेंशिएट भी किया है, दोनों के जो टेम्पल्स हैं उनके एनवायरनमेंट को। और वो बताते हैं कि वो उन्होंने अभी जब अपनी ट्रैवलिंग स्टार्ट की उसके बाद उन्होंने वहाँ पर क्या क्या किया होता है। इसके बाद वो छोटा सा एक डिस्क्रिप्शन देते हैं काठमांडू का, जिसमें वो बताते हैं कि वहाँ पर काठमांडू एक ऐसा मतलब जो एक शहर की अगर हम बात करें तो काठमांडू एक ऐसी जगह है जहाँ पे कि बिल्कुल ऐसा नहीं है कि
बहुत शांति है, वहाँ पे हर जगह पे शोर है, वहाँ पे बहुत ज़्यादा मतलब जो जगह है वो बहुत ही ऐसी जगह है जहाँ पे कोई ना कोई आता जाता रहता है। बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि वहाँ मतलब जो ट्रैवलर्स हैं, टूरिस्ट हैं, वो वहाँ पे बहुत आते जाते हैं। इसके अलावा वो ये बताते हैं कि वहाँ पर जैसे अगर हम बात करें उस वहाँ पे शॉप्स की, वहाँ पे जो है जो नेपलीज एंटिक्स जो मतलब वहाँ के जो स्पेशलिटीज़ जैसे यूटेंसिल्स वहाँ पर मिलते हैं। इसके अलावा वो बताते हैं वहाँ पे वेस्टर्न की जो कॉस्मेटिक शॉप्स होती हैं, वहाँ पे कॉस्मेटिक शॉप्स भी होती हैं, वहाँ पे डिफरेंट टाइप की ज्वेलरीज मिलती हैं। इसके अलावा बताते हैं वहाँ पे जो फ्रूट सेलर्स होते हैं, वहाँ पे फ्रूट सेलर्स होते हैं, वो हर तरह की वहाँ की चीज़ों के बारे में बताते हैं। और बताते हैं कि काठमांडू में वैरायटीज़ बहुत होती हैं। वैरायटीज़ किस सेंस में वो बताते हैं, वो कहते हैं कि यहाँ पर जो है लोग बिजनेस करने वाले भी हमें मिलेंगे, हालांकि हर जगह पर होती हैं, लेकिन वो स्पेसिफिकली काठमांडू के बारे में बोलते हैं कि वैरायटीज़ हमें मिलती हैं बहुत ज़्यादा, क्योंकि वहाँ पर जो है वहाँ पर रिलीजन से रिलेटेड भी बहुत कुछ है। जैसे अभी हमने पढ़ा रिलीजन को लेकर पशुपतिनाथ टेम्पल जो कि हिंदू रिलीजन से रिलेटेड है, ऐसे हमने बौद्धनाथ टेम्पल पढ़ा जो कि बुद्ध हमारा रिलीजन होता है उससे रिलेटेड है, बुद्धिस्ट से रिलेटेड है। तो बताते हैं कि वैरायटीज़ है हर चीज़ में। वहाँ पे आपको छोटे छोटे बिजनेस भी मिलेंगे, कोई छोटे लेवल पे बिजनेस कर रहा है, कोई बड़े लेवल पे बिजनेस कर रहा है, कोई, और वहाँ पे ऐसा नहीं है कि जॉब्स नहीं है, वहाँ पे जॉब्स भी कर रहे हैं लोग, तो वो उसके बारे में भी बताते हैं। फिर कहते हैं कि रिलीजन को लेके भी वहाँ पे बहुत ज़्यादा जो है, हमें ऐसा नहीं है कि यहाँ पे रिलीजन को लेके कुछ नहीं है, तो वहाँ पे रिलीजन को लेके भी हमें बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं। तो बताते हैं कि काठमांडू एक ऐसी जगह है जहाँ पे वैरायटीज़ बहुत सारी हैं, तो आपको हर तरह की वैरायटी मिलेगी वहाँ पे। फिर इसके बाद वो कहते हैं कि मैं वैसे तो सोच रहा था अभी उनको, क्योंकि अपना ट्रैवल करते हुए उन्हें बहुत मज़ा आ रहा होता है, तो बताते हैं कि अब वो सोचते हैं कि अब मैंने यहाँ पर तो पूरा जो है विजिट कर लिया है, तो अब सोचते हैं कि अब मुझे घर वापस जाना है। तो वो सोचते हैं मैं अब ट्रैवलिंग का मज़ा कैसे लूँ, तो वो एक छोटा सा अपने मैप बनाते हैं वो ट्रैवलिंग के लिए। तो कहते हैं घर जाने के लिए मैं ऐसा करूँगा, पटना जाऊँगा पहले, फिर पटना से मैं गंगे जाऊँगा, फिर गंगे से मैं इलाहाबाद, फिर बनारस, और वहाँ से यमुना में मैं सेल करते हुए आगरा जाऊँगा, और आगरा से मैं दिल्ली चला जाऊँगा। तो वो इस तरह से सोचते हैं, वो अपने भी मन में सोच रहे होते हैं ये सब चीज़ें, लेकिन इतने में उनको, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा, अभी हमने बात की कि वो 2-2 टेम्पल जाके आते हैं, तो बताते हैं कि मैं बहुत ज़्यादा एक्सॉस्टेड फील कर रहा होता हूँ, बहुत ज़्यादा थक गया होता हूँ, बहुत ज़्यादा टायर्ड होता हूँ। तो मैं ये सोचता हूँ कि मेरे को, तो वो बोलते हैं कि अब मैं इतना ज़्यादा टायर्ड हूँ तो मैं ये सब नहीं कर पाऊँगा। तो वो फाइनली नेपाल एयरलाइंस जाते हैं, और वहाँ पे तो वो फाइनली नेपाल एयरलाइंस से अपनी जो है टिकट बुक करा लेते हैं। इसके बाद वो यहाँ पे जो है इनका जर्नी जो है यहाँ की ख़त्म हो जाती है। फिर इसके बाद जब वो अपने होटल वापस जा रहे होते हैं, तो वो बताते हैं कि मैं जब होटल वापस जा रहा था तो वहाँ पे उन्हें एक फ्लूट सेलर मिलता है। फ्लूट सेलर जो है वो फ्लूट ऑब्वियसली वो बजा रहा होता है जिस टाइम पे। तो वो बताते हैं कि जो उसका जो साउंड है वो मुझे बहुत अपनी तरफ मेस्मराइज करता है, बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करता है अपनी तरफ। वो बताते हैं, जैसे हमने पहले बात की थी कि जो वो काठमांडू के बारे में बताते हैं, वहाँ पे हर जगह बहुत ज़्यादा शोर है। कभी कहीं आपको जो है कार्स के हॉर्न का शोर मिलेगा, कहीं पे आपको हॉकर्स जो वो रिंग मतलब उनकी जो बेल्स होती हैं उनका आपको शोर मिलेगा, नहीं तो आपको बाइसिकल का शोर मिलेगा, मतलब बाइसिकल पे जो रिंग्स या बेल्स लगी होते हैं आपको उसका शोर मिलेगा। कहीं पे आपको जो सेलर्स होते हैं वो आपको किसी स्ट्रीट पे जा रहे हैं अगर, तो वो ज़ोर ज़ोर से आपको शाउट करते हुए मिलेंगे, वो जो भी चीज़ बेच रहे होते हैं उसके बारे में बताते हुए मिलेंगे। तो बोलते हैं बहुत ज़्यादा शोर होता है, लेकिन जब मैं उस फ्लूट का म्यूज़िक सुनता हूँ, उसका साउंड सुनता हूँ, तो वो मुझे ऐसा लगता है जब वो जो फ्लूट सेलर है जब वो उसको बजा रहा होता है तो इतना अच्छा मुझे फील हो रहा होता है, इतना ज़्यादा अच्छा वो बजा रहा होता है। तो वो कहते हैं कि वो शोर सुनाई ही नहीं दे रहा होता है, ऐसे लगता है जैसे कि जब ये जो फ्लूट का साउंड है ये उन सभी आवाज़ों से ऊपर होकर वो आवाज़ आ रही होती है उसकी। तो उनके कहने का मतलब ये होता है कि वो बहुत ज़्यादा मेस्मराइज होते हैं उसकी आवाज़ सुन के, वो जो आवाज़ है उनको अपनी तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट कर रही होती है। तो बताते हैं कि जो वो फ्लूट सेलर है वो उसके पास एक पोल होता है जिसमें वो अराउंड 50 to 60 बताते हैं कि उसके पास बांसुरियाँ होती हैं। तो वो कहते हैं कि वो बिल्कुल हर डायरेक्शन में वो बांसुरी निकल रही होती है। वो एक एनिमल का नाम भी लेते हैं उसके साथ, जिस तरह से वो उन्होंने बांसुरी लगाई हुई होती है अपने पोल पे, जिस तरह से उन्होंने उसको रखा हुआ होता है वो 50-60 बांसुरीज को, तो वो उसको कंपेयर कर रहे होते हैं उस एनिमल से, वो ये बताते हैं। अच्छा, इसके बाद वो बांसुरी के बारे में बताते हैं, कहते हैं कि बांसुरी से मुझे लगता है कि शायद मेरा कोई ख़ास कनेक्शन है, क्योंकि जब भी मैं बांसुरी की आवाज़ सुनता हूँ, फ्लूट की आवाज़ सुनता हूँ, तो मैं बहुत ज़्यादा जो है सेटिस्फाइड फील करता हूँ, मैं बहुत ज़्यादा हैप्पी फील करता हूँ, मैं बहुत ज़्यादा काम फील करता हूँ। वो बताते हैं अपने बारे में। फिर वो कहते हैं कि
अगर हम इसकी बात करें बांसुरी की, तो वो बताते हैं कि बहुत सारी देश ऐसे हैं, अगर हम बहुत सारी कंट्रीज़ की बात करें तो हर जगह पे बांसुरी है। मतलब जैसे फ्लूट की अगर हम बात जिसकी हम बात करें अभी बांसुरी की, तो वो बताते हैं कि बहुत सारी कंट्रीज़, अगर चाइना में चले जाओ और भी बहुत सारी कंट्रीज़ में चले जाओ, हर जगह पे फ्लूट है और बस उनका तरीका अलग होता है उसको बजाने का। कई जगह पे जो उनकी पिच होती है, जो उनकी रेंज होती है, जो उसका कंपास होता है, वो कहीं पे वो स्लो होता है, कहीं पे वो बहुत ज़्यादा लाउड होता है। तो वो ये बताते हैं, वो कहते हैं कि चीज़ हर जगह पे सेम है, बस उनको उसको बजाने का तरीका अलग है और उसके नाम अलग अलग कर दिए होते हैं। फिर वो दोबारा बात करते हैं बांसुरी के बारे में। वो कहते हैं कि जो बांसुरी है, मुझे कई बार ऐसा लगता है कि वो मैनकाइंड से बहुत ज़्यादा क्लोज है। मैनकाइंड से वो उसको कैसे, मतलब ह्यूमन से वो उसको कैसे कंपेयर करते हैं। वो बोलते हैं कि ह्यूमन से मुझे इसलिए बहुत ज़्यादा कंपैरिजन मैं इसका कर पाता हूँ, मुझे बहुत ज़्यादा क्लोज लगती है ह्यूमन से, मैनकाइंड से, क्योंकि जैसे हम लोग जब भी हम लोग सांस लेते हैं, हम ब्रीथ करते हैं, तो हम इनहेल करते हैं पहले अपनी सांस को, उसके बाद हम एक्सहेल करते हैं। तो वो बोलते हैं ऐसे ही जब हम बांसुरी भी बजाते हैं, हम फ्लूट को जब हम उसका साउंड प्ले करते हैं, उस टाइम भी हम सेम चीज़ करते हैं। जब हम इनहेल करते हैं, उसके बाद जब हम एक्सहेल करते हैं, उसके जो होल्स होते हैं उसको ओपन क्लोज करके, तब जाके उसमें से एक साउंड प्रोड्यूस होता है। सेम चीज़ वो बोलते हैं जैसे हम लोग जब बात कर रहे होते हैं, ह्यूमन्स में भी सेम चीज़ होती है। जब ह्यूमन्स एक्सहेल करते हैं उस टाइम जो है वो बोल पाते हैं, वो बात कर पाते हैं। तो वो एक कंपैरिजन करते हैं फ्लूट का ह्यूमंस के साथ में, मैनकाइंड के साथ में। और इसी तरह से वो बताते हैं कि वो अपनी जर्नी के बारे में बताते हैं और इसका कंपैरिजन करते हैं। और यहीं पे जाके जो ये चैप्टर है हमारा काठमांडू, ये कंप्लीट हो जाता है। यहीं पर जो ये जो एक्सट्रैक्ट है ये एंड हो जाता है। आई होप आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा। मैंने सारे पॉइंट्स भी यहाँ पर बनाए हैं ताकि आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाए। इन पॉइंट्स के अंदर, हालांकि ये चैप्टर थोड़ा लेंदी है, लेकिन इन पॉइंट्स के अंदर मैंने कोशिश की है कि आपको हर चीज़ क्लियर हो जाए। इन पॉइंट्स के अंदर मैंने ऑलमोस्ट चैप्टर जो है वो कवर करने की पूरी कोशिश की है। सो आई होप यू अंडरस्टैंड द चैप्टर एंड यू विल बी एबल टू आंसर ईच एंड एवरी क्वेश्चन। And again I'm saying whichever the points I have cleared here are well mentioned in DNA books and guides. So for more information, for more updations, you can go to our website www.dnaeducation.com. Thank you so much.